चल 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 गाड़ी स्टार्ट कर। चल चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट हम फर्स्ट गाड़ी चला अभी मजा आएगा ना भिड़ो। चल तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? फिर से आ गए रे बाबा, इधर जहर खाने का पैसा नहीं है तो जा रे जा। यार तू कुछ कमाल है यार, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं हम। बहुत दर्द हो रहा है भाई। ठीक है, ये बताओ कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है? कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है? बैगन। तो रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ